तो दोस्तों, अगर आप Realme का डिवाइस यूज़ करते हैं और आपको अपने फ़ोन में यहाँ पे साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, मतलब लो साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, तो आज की इस वीडियो के थ्रू मैं इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूँ। देखिए, जनरली एक यूज़र होता है, जब भी डिवाइस को यूज़ करता है तो उसके मन में कॉन्सेप्ट होता है कि इस डिवाइस का जो वॉल्यूम है कितना अच्छा है, और अगर बाय द वे लंबे यूजेस के बाद अगर लंबे समय तक आप यूज़ कर लेते हैं तो उसका साउंड की क्वालिटी में बहुत सारे इफेक्ट्स आ जाते हैं। ऐसे में जो यूज़र होते हैं वो ये जरूर से सर्च करते हैं कि भाई हम अपनी साउंड की वॉल्यूम को कैसे इंक्रीज कर पाएँ। तो इस वीडियो के थ्रू मैं कुछ सॉल्यूशंस एंड टिप्स डिस्कस करने वाला हूँ इस वीडियो के थ्रू, और वीडियो को आप जरूर से कंप्लीट देखिएगा। इसमें आपको साउंड से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। मे भी अगर आप इन टिप्स को फॉलो करते हैं तो हो सकता है कि आपका यहाँ पे अगर प्रॉब्लम सेटिंग्स से होगी तो आपका सारा प्रॉब्लम दूर हो सकता है। इन केस अगर आपके फिजिकल पार्ट में प्रॉब्लम है तो मे भी हो सकता है कि आपको फिजिकल पार्ट कोई भी रिप्लेस करना पड़ सकता है। ठीक है, आपका जो यहाँ पे स्पीकर है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, तभी ये चीज़ वर्क करने वाली है। चलिए, वीडियो को आप कंप्लीट जरूर से देखिएगा, और अगर आप इस चैनल पर नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, ताकि फ्यूचर में जब भी हम वीडियोस अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको हमारे वीडियो अपलोड करते ही मिल जाए। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सोशल साइट्स के लिंक प्रोवाइड करवाए गए हैं, उनको फॉलो कर लीजिएगा, और टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, उसको भी आप जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है, फिलहाल देखिए, अगर आप अपने डिवाइस में यहाँ पे साउंड को इंप्रूव करना चाहते हैं, ठीक है, साउंड क्वालिटी को बढ़ाना चाहते हैं, तो क्या क्या टिप्स को यूज़ करना है। देखिए, सबसे पहली चीज़ तो आपको अपने डिवाइस की जो है सेटिंग में चले जाना है। ये रहा सेटिंग। ठीक है, सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे करना क्या होगा कि यहाँ पे जो है साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन में चले जाना है, और जैसे ही आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको इनको फुल कर देना है। ठीक है, सारी चीज़ को ही फुल कर देना है। ये देख सकते हैं, ये पूरा चीज़ यहाँ पे आपने फुल कर दिया। ठीक है, अब फुल करने के बाद आपको करना क्या होगा कि यहाँ पे आपको अपने पास एक छोटा सा ब्रश लेना है। ठीक है भाई, ब्रश क्यों लेना है वो मैं बताता हूँ। जब आप छोटा सा एक ब्रश लेंगे ना, तो उसके बाद आपको करना क्या होगा कि आपका डिवाइस अगर बहुत ज़्यादा लंबा यूज हो चुका है तो उसमें क्या करना है, आपका जहाँ पे स्पीकर लगा हुआ है, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे इसमें देख सकते हैं, इसका स्पीकर देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे बॉटम की साइड में, ठीक है, ये रहा बॉटम की साइड में। तो जैसे ये बॉटम की साइड में स्पीकर है, इसका मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बॉटम के साइड में ना, इसके स्पीकर्स को यहाँ पे आपको साफ करना है। ठीक है, मतलब कोई भी आप ब्रश वगैरह ले सकते हैं जिससे आपका ये बॉटम जो है क्लियर विजिबल हो पाए। ठीक है, क्लियर साफ हो पाए। देख सकते हैं कितनी गंदगी भाई इसके अंदर भरी हुई है, आप देख सकते हैं। ठीक है, बहुत सारी गंदगी भरी हुई है। अब ये गंदगी क्या करती है, हमारे जो भी यहाँ पे साउंड होती है ना उसको दबा देती है। ठीक है, हमारा साउंड पूरी तरीके से यहाँ पे नहीं हो पाता है, या फिर साउंड होते हुए भी हमको बाहर नहीं सुनाई देता है, तो उसका मेन रीज़न यही है। और अभी आप देख सकते हैं भाई कितनी गंदगी इसके अंदर भरी है। आप सोचिए, ऐसे में अगर यहाँ पे साउंड प्ले होगा तो कहीं ना कहीं ये प्रॉब्लम आएगी। तो देख सकते हैं, मैंने आपको बिल्कुल यहाँ पे जूम करके पूरा दिखा दिया है। ये देख सकते हैं, यहीं से ही मेन प्रॉब्लम होती है, जो आवाज़ की प्रॉब्लम होती है, मतलब आवाज़ ज़्यादा नहीं आती, वो यही होती है। तो आपको ब्रश लेना है, या फिर हल्का एक कपड़ा लेना है, बहुत हल्का, ठीक है, जो कि काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं सॉफ्ट जो है कपड़ा होना चाहिए। उसको यहाँ पे आपको एक बार घिस के हल्का हल्का ब्रश से साफ कर देना है, जिससे कि इसमें डस्ट पार्टिकल जो है वो इजीली जो है रिमूव हो जाए। ठीक है, तो इन चीज़ को जरूर से याद रखना है। अब चलिए बात कर लेते हैं कि नेक्स्ट टिप्स को आपको क्या फॉलो करना चाहिए। अब आपको कुछ सेटिंग्स भी यूज़ कर लेनी चाहिए। इन चीज़ों को यूज़ करने के बाद आपको सिंपल करना क्या होगा कि सेटिंग में जाना है और साउंड एंड वाइब्रेशन में चले जाना है। ठीक है, फिर से यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन में चले जाना है। ये देख सकते हैं, मैंने यहाँ से ओपन कर दिया। अब यहाँ पे जाने के बाद आपको करना क्या होगा कि साउंड एंड वाइब्रेशन में जाने के बाद नीचे आना है, डॉल बाई एटमॉस में जाना है। ठीक है, ये मिल जाता है आपको डॉल बाई एटमॉस। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि यहाँ पे मूवी सिलेक्ट होगा, आपको इसमें स्मार्ट पे जो है टैप कर देना। ठीक है, ये देख सकते हैं, यहाँ पे स्मार्ट पे टैप कर देना। स्मार्ट में होगा क्या कि ये डिवाइस अपने साउंड के अकॉर्डिंग जो है अपने आपको यहाँ पे मैनेज करने वाला है। ठीक है, और जो भी प्रॉब्लम होगी मतलब साउंड से रिलेटेड वो नहीं होने वाली है। और आपको पता है कि जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो स्मार्ट पे करने के बाद वो अपने तरीके से यहाँ पे एडजस्ट करने वाला है, तो साउंड काफ़ी अच्छा आने वाली है। लेकिन ये तभी वर्क करेगा जब आप अपने डिवाइस के स्पीकर को पूरी तरीके से अच्छी तरीके से साफ कर लेंगे तो। ठीक है, और अगर फिर भी दिक्कत आ रही है तो हो सकता है कि आपके यहाँ पे जो है हो सकता है कि जो फिजिकल पार्ट है, मतलब स्पीकर का फिजिकल पार्ट है, उसको हो सकता है कि रिप्लेसमेंट की जरूरत हो, ये भी हो सकता है। ठीक है, कोई भी कंडीशन हो सकती है। अगर बाय द वे ये ट्रिक उस वक्त के लिए वर्केबल है जब आपके डिवाइस की सेटिंग से कोई प्रॉब्लम हो, या फिर स्पीकर में आपका यहाँ पे डस्ट कोई चला गया हो, तो उसमें ये ट्रिक वर्क करने वाली है। ठीक है, और वेल ये चीज़ें इनको जरूर से यूज़ कर लीजिएगा। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको वॉल्यूम बटन पे भी जो है यहाँ पे मीडिया वॉल्यूम पे क्लिक करते ही यहाँ पे आप जो है वॉल्यूम मीडिया पे क्लिक करके आपको रखना है इसको। ठीक है, इस तरीके से मिल जाएगा। तो यहाँ पे ये पूरा सेटिंग्स है जो कि मैंने डिस्कस किया इस वीडियो के थ्रू, और किस तरीके से आपको अपना प्रॉब्लम सॉल्व करना है वो भी मैंने डिस्कस किया। होपफुली ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, और अगर वीडियो वर्क करती है तो वीडियो को आप लाइक कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो थैंक यू सो मच।